हेलो दोस्तों, माय डियर फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों मैं इरफान मलिक। ये एंटॉर्क एसटी है मेरे पास में BS6। अभी कोई ज़्यादा पुरानी गाड़ी नहीं है दोस्तों। इसके इंजन में किरकिर की आवाज़ आ रही है, जैसे हमारी चैन आवाज़ करती है या किक का टाइमिंग आउट हो, किक आवाज़ करती है। हमने इसका टाइमिंग चैन वगैरह सब कुछ चेंज करके देख लिया, सारी चीज़ें चेंज कर ली। तो अब उसके बाद हमने इसकी क्रैंक को बाहर निकाला है, आवाज़ बंद नहीं हुई थी। और मेरा मेन पर्पज़ कुछ और है आपको ये वीडियो दिखाने का। यहाँ से कॉलर इसमें अड़ के चल रही थी दोस्तों। ये मैग्नेट साइड वाला चैम्बर है हमारा, तो इससे मैंने घिसा है, हल्का सा टकरा के चल रही थी इस साइड में क्रैंक पे। रेगमार से इसको घिस के मैंने एक्सार कर दिया है, अच्छे से फिनिशिंग नहीं थी उसकी वहाँ से। अब साफ़ करने के बाद मैं इसको बांधूँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ और चीज़ें दिखाना चाहता हूँ दोस्तों। आपके साथ भी इस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है, नई गाड़ी में ही इस तरह की प्रॉब्लमें आती है अगर आप एक मैकेनिक, शोरूम के मैकेनिक हो। वैसे मैं इसमें क्रैंक नहीं डालने वाला हूँ, और मैं इसका प्राइस भी आपको दिखाने वाला हूँ कि प्राइस कितना है इसका। 2 क्रैंक है मेरे पास में, ये बॉक्स है इसका जिसमें से मैंने इसको निकाला है। तो आप देख सकते हो विद पार्ट नंबर के साथ में है। जितने भी BS6 के मॉडल हैं एंटॉर्क में, उनमें सभी में लगेगी ये। और ये वाला मॉडल मेरा साइलेंट स्टार्ट वाला है, इसमें वन में नहीं होता है क्लच का, यानी सेल्फ की मोटर नहीं होती है। 4126 रुपये प्रिंट रहता है इसका, और पार्ट नंबर आप देख ही चुके होंगे। तो क्रैंक में अंतर कोई नहीं है इनकी। आप कोई भी एंटॉर्क खोले BS6 तो उसमें क्रैंक सेम ही लग जाएगी, सेम ही है। ये साइलेंट स्टार्ट गाड़ी है, लेकिन इसमें भी क्रैंक वही लग रही है जो सेल्फ वाली गाड़ी की क्रैंक है। फ़र्क सिर्फ इतना है दोस्तों कि उसमें वन वे लगता है, वन वे टाइट होता है, चूड़ियाँ बनी हुई है, और इसमें वन वे नहीं लगता है क्योंकि ये मैग्नेट से स्टार्ट होती है गाड़ी। तो आपके साथ भी इस तरह की प्रॉब्लम आती है, मतलब आवाज़ इस तरह की है इस गाड़ी में जैसे हीरो की बाइक का, यानी स्प्लेंडर बाइक का किक का टाइमिंग आउट हो और किरकिर की आवाज़ वो करती रहती है। या हमारी चैन आगे वाला जो स्पोकेट है कभी कभी वो आवाज़ करता है। जैसे हमने मेन स्टैंड पे गाड़ी लगा के स्टार्ट किया, गियर में लगाई, उसके बाद क्लच दबा लिया, तो चैन में से जो आवाज़ आती है सेम बिल्कुल इस तरह की आवाज़ इसमें से आ रही थी। हमने इसका क्लच वगैरह सब ओपन करके गाड़ी को स्टार्ट किया, तब भी आवाज़ आ रही थी। टाइमिंग चैन चेंज की, टाइमिंग चैन के गाइड चेंज किए, कैम शाफ्ट, हेड वगैरह का सभी सामान चेंज किया। उसके बाद सबसे बाद में हमने इसका क्रैंक बाहर निकाला है, और फिर देखा कि मैग्नेट वाले चैम्बर में ये चीज़ टकरा के चल रही थी। तो अब इस चीज़ को हमने घिस के अब इसमें नई क्रैंक फिट करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करें दोस्तों। थैंक यू।